अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको पालक गोश्त की शलजम गोश्त की रेसिपी देने लगे हैं जी। ये हमने प्याज ले लिए थे 3, ठीक है, छोटे, ये एक्स्ट्रा था, ये निकाल दिया। इसके अलावा शलजम हमने काट के रखे हुए थे पहले से, और ये थोड़ी पालक, और इसके अलावा थोड़ी सी साथ मेथी भी जाएगी खुशबू के लिए, ठीक है। इसके अलावा ये हरी मिर्चें हो गई, ये भी डालेंगे, इनकी भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये मेथी हो गई थोड़ी सी, जो कि हमने खुशबू के लिए बस ऐड करनी है। ये हमारा चिकन हो गया। गोश्त हम लोग नहीं ज़्यादा खाते, बहुत कम खाते हैं कभी कभी, तो इसलिए हम चिकन ज़्यादा खाते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमने ऑयल गर्म करके उसमें जो है घी, ये प्याज डाल लिए थे इसके अलावा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल लिया था, और इसको जब प्याज हो जाएंगे गोल्डन ब्राउन तब हमने लहसुन अदरक डालना है और इसको अच्छी तरह भूनना है ताकि ये कच्चा ना रह जाए। और कच्चा अगर मुंह में आए तो उसकी स्मेल बड़ी बुरी लगती है। ये चिकन क्योंकि हमने इसमें ऐड किया तो उसकी स्मेल ख़त्म करने के लिए हमने लहसुन अदरक डाला है। इसके अलावा जो सारे बेसिक स्पाइसेस थे वही ऐड करने हैं हमने। जो गरम मसाला साबुत होता है वो नहीं ऐड किया, इस वजह से कि वो फिर पालक का कलर भी इस तरह का हो जाता है डार्क सा, तो वो हांडी में जब साबुत गरम मसाला डालें तो वो मुंह में आता है, वो अच्छा नहीं लगता, टेस्ट बुरा लगता है। जैसे कि लौंग हो गई, दालचीनी हो गई, इसलिए हमने इसमें पिसा हुआ गरम मसाला ऐड करेंगे। नमक डाला था हस्बे जायका। इसके बाद अब लाल मिर्च हमने ऐड कर दी है। इसके अलावा हल्दी ऐड की है। सारी चीज़ें हम पाउडर फॉर्म में डालेंगे। इसके बाद हमने साबुत धनिया का पाउडर जो है वो ऐड किया है इसमें, सूखे धनिया का। इसके बाद हम इसमें काला ज़ीरा डालेंगे। इसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त होती है, ख़ासतौर पे आलू गोश्त में भी बहुत अच्छी लगती है, और यहाँ पे भी हमने इसीलिए काला जो है गरम मसाला डाला है, काला ज़ीरा डाला। इसके बाद पिसा हुआ गरम मसाला ऐड किया है। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा मसाले को भूनेंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे, इस वजह से कि मसाले जो हैं सारे खुश्क हैं तो वो जले ना, ठीक है, और स्मेल ना आए, और साथ प्याज भी उसके जल जाएंगे, इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड किया और साथ फिर हरी मिर्च डाल दी। इसको साथ ही पकाएंगे हम लोग ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जो हरी मिर्च होती है ना, ऐसे कच्ची डालें ना, अगर एंड पे डालें उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, लेकिन अगर एंड पे डालो ना तो वो थोड़ी थोड़ी ऐसे रह जाती ग्रीन ग्रीन, वो मुंह में आए ना तो कोई लोग पसंद करते हैं और कुछ लोग नहीं पसंद करते, ठीक है। इसलिए मैंने तो एंड पे ऐड करती हूँ, बड़ी प्यारी खुशबू होती है। अम्मी स्टार्ट में ये ऐड अम्मी ने कर ली थी। नानों के घर हम गए हुए थे शहीद की, तो इसलिए हमारा दिल कर रहा था कि शलजम गोश्त खाएं, तो शहीद की नानों शलजम गोश्त पका रही थी, तो मैंने कहा कि मैं वीडियो भी साथ शूट कर लेती हूँ। इसके बाद हमने जो है ना इसमें खुशबू के लिए मैंने बताया था थोड़ी सी मेथी ली थी, वो हमने धो के रख ली थी, उसका पानी सारा निकल गया जब, तो फिर हमने जो है इसको इधर ऐड कर लिया चिकन में गोश्त के साथ ही, ठीक है। और इसको जब हम अच्छी तरह भूनेंगे तो इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी उठती है। ये देखें, इसको हमने थोड़ी देर कवर करके रखा था, और मेथी भी ने भी थोड़ा सा पानी छोड़ा, चिकन ने भी, तो उसमें चिकन भी अच्छी तरह भूनता रहता है। इसी तरह जब हम पालक ऐड करेंगे उससे भी, और जो है खुशबू भी बहुत ही प्यारी आती है मेथी की, तो इसलिए हमने मेथी पहले ही ऐड कर ली है ताकि पूरी हांडी में उसकी खुशबू आ जाए। इस वक्त बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही थी और दिल कर रहा था ऐसे ही खा जाए। इसके बाद हमने इसमें जो है शलजम ऐड किए। शलजम तकरीबन 3 पाव थे, ठीक है, और अफराद कम है इसलिए हमने चिकन वगैरह सब कुछ थोड़ा थोड़ा ही लिया, क्योंकि ताकि हांडी जो है ज़ाया ना हो या बच ना जाए, तो हमने ये शलजम ऐड किए। बहुत थोड़ी भी नहीं है, काफ़ी है, हम लोग 3-4 अफराद हैं उनके लिए काफ़ी है। इसके बाद हमने शलजम ऐड किए हैं, और अच्छा पानी जो है ना हमने बहुत थोड़ा थोड़ा ऐड किया था जहाँ पे ज़रूरत लगती थी हमें कि शलजम को गलाने के लिए। अब शलजम को जैसे हमने गलाना है तो यहीं पे पालक डाल ली। जब आपको पता है कि पालक जो अच्छा खासा पानी छोड़ती है पकते हुए, ये देखें थोड़ी सी हमने छोड़ दी थी, बाकी थोड़ी ही डाली उसमें से, इसलिए। अच्छा, पालक आप लोगों ने बहुत बारीक काटनी है ताकि अच्छी तरह गल जाए और पक जाए और मिक्स हो जाए हांडी के साथ ही। हमने जो है ना ये थोड़ी थोड़ी बड़ी कट गई थी, लेकिन उसका जो है हमने फिर एक हल कर लिया था, वो हम आपको सलूशन जो है ना वो अभी बताते हैं कि इसको किस तरह फिर करना है अगर आपसे बड़ी कट भी जाए। सबसे पहले तो इसमें थोड़ा सा मिक्स करना है कि ये थोड़ी सी गल जाए।
ठीक है, स्टीम से, और ख़ुद भी पानी छोड़ेगी। और इसका इजी ट्रिक ये है कि आप लोग पहले इसको अलग से उबाल लें और या तो उबाल के डालें, या फिर अगर इस तरह का कुछ हो जाए तो फिर आप अलग से निकाल के उसको ग्राइंड कर लें, या फिर पहले ही बॉईल करके और ग्राइंड करके ऐड करें। ठीक है, यहाँ पर हमने फिर उसको थोड़ा सा ग्राइंड किया था पालक को, क्योंकि वो फिर अलग से नज़र आ रही थी, मोटी मोटी सी, बड़ी बड़ी सी ना, उसके पत्ते जो थे पालक के, तो इस बारीक नहीं कट सकी थी, इस वजह से। ये जो है ना सीक्रेट ट्रिक है बीच में। ठीक है, ये शहीद की नानों की सीक्रेट ट्रिक है। अच्छा, यहाँ पे देखें, हांडी तकरीबन तैयार हो गई है। और हमें कैसे पता चलेगा तैयार हो गई है? जब ऑयल जो है वो ऊपर आ जाएगा और अलग हो जाएगा। ये चावल पहले से बनाए हुए थे, तो हमने कहा थोड़े से ये इसके शलजम गोश्त के साथ ट्राई किए जाएँ, बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, ये बहुत ही क्विक और इजी रेसिपी है, ये आप लोग सब ज़रूर ट्राई करें, और फिर हमें आके आप लोग ज़रूर बताना कि आप लोगों की कैसी बनी और आप लोगों का टेस्ट कैसा आया, घर वालों को पसंद आई कि नहीं आई। इसके बाद हमने इसको घर की रोटी के साथ खाना है तो घर की रोटी के साथ खा लें, वरना फिर तंदूर की रोटी के साथ भी बहुत ही टेस्टी लगेगी। ये देखें, ये तकरीबन तैयार है। ये फिर हमने रोटियों के साथ खाई थी और बहुत ही ज़बरदस्त लग रही थी। आप लोग ज़रूर बताएं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।